ये है दोस्तों बेलो। ये फट जाने के कारण मोटर में पानी चला जाता है, मोटर ख़राब हो जाती है। तो इसको लगवाए, थोड़ा ढंग से लगवाए ट्यूब वगैरह, इसके कारण मोटर ख़राब हो जाती है। अब इसकी मोटर ख़राब हो चुकी है, तो अब इसको हम चेंज करेंगे। ये हमारे टेक्नीशियन इसको खोलने के लिए लग रहे हैं। मैं शक्ल दिखाते हैं यार भैया। ये इसकी मोटर है जो अभी चेंज करेंगे हम। इधर भैया मोटर है, मोटर ख़राब हो चुकी है।